तो ये देखिए, यह है देमता का राम दोस्तों, दूल्हा फैमिली ब्लॉग में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। और आज का ब्लॉग को अभी 3 बजे दोपहर पे चालू कर रहे हैं। तो अभी मैं अपने बरछा तरफ आ गया हूँ और ये मोहा पेड़ के नीचे ये अभी पत्ता उल्हा रहा है। उतना ज़्यादा छाँव तो नहीं है, तो अभी हम लोग काम करेंगे यहाँ। ये देखिए, टांगल गए हैं और बोसला इसको छोड़ना है, फिर इसमें डालेंगे। तो चलिए अब इसका काम चालू करते हैं। सुबह टाइम तो नहीं बना पाया, थोड़ा बिजी थे। और इधर देखिए है बोदेला, इधर बहुत गिर पड़ा है। तो चलते हैं अब काम करने। तो ये देखिए, ऐसे छोड़ के हम लोग का कोरई बन रहा है। तो अकेले में थोड़ा दिक्कत जाता है, अगर इधर को धरने वाले होते हैं तो थोड़ा आसान होता है। तो ये देखिए, ये कैसे गड्ढा बना दिए। तो चलते हैं अब। तो ये देखिए, यह पूरा सीधा है। अब इसमें गड्ढा बनाएंगे, मतलब उसमें तब जाके ऐसे करके पकड़ेगा, फिर इधर उधर नहीं जाएगा। और इसमें कांटे मार देंगे। तो कुछ गांव देहात में कुछ ऐसे बनाते हैं कोरई। चलिए काम चालू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अभी तो बहुत ज़्यादा धूप है और 3:30 बज गया। उधर देखिए सूर्य भगवान। धूप अभी थोड़ा दिन बड़ा हो गया है, मतलब 6 बजे 6:30 बजे शाम होता है। तो चलिए आप लोग को एक चीज़ दिखाते हैं, तो वीडियो में बने रहिएगा। और वो दवाई का भी काम करता है, जैसे खांसी हो गया, पुराना से पुराना खांसी, उसमें भी काम आता है। तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं। तो ये देखिए, यह है देमता का पूरा। तो ये देखिए, ये हम लोग का आम का पेड़ है छोटा सा। यहाँ देखिए, हम ही लोग खा के यहाँ रखे थे, वो जाम गया है। वहाँ छोटा वाला देमता पूरा है और ये बड़ा वाला है, इसमें देमता भी है। ये देखिए, अभी धूप है तो अंदर में है, नहीं निकले हैं। तो इसमें जो देमता का अंडा होता है उसी का दवाई भी बनाते हैं। पुराना खांसी होता है वो भी ख़त्म हो जाता है।
ये देखिए इधर से निकल रहे हैं बहुत सारा। इधर देखिए ये कितना सारा निकल रहे हैं देवता। इसको तो हटाएंगे, यहाँ झाड़ बना रहे हैं तो यहाँ रहेगा तो अच्छा लगेगा। चापते भी हैं बहुत ज़्यादा, जैसे आँख ऐसे साइड में चाप देते हैं तो वहाँ भी जलन होता है। तो कैसे पान को पूरा चूरमाट के बना दिए हैं इसका घारा। तो देखिए, चलिए दिखाते हैं इसका कौन सा चीज़ जो बनता है दवाई। ये देखिए कितना सारा है। तो चलिए दिखाते हैं। ये वाला काटते हैं, ये करेंगे, दूसरा वाला को तोड़ते हैं। तो यहाँ भी है ये मोगो का डार में। तो ये देखिए, देखिए कैसे निकल रहे हैं। ये देखिए चाव रहा है दोस्तों। तो ये कैसा दिख रहा है और कितना है देखिए एक ही घर में। और आदमी लोग तो एक घर में 2 जन 3 जन नहीं रह सकते। तो ये देखिए कुछ हम लोगों को सीखना चाहिए कि एक ही घर में कैसे रहते हैं ये इतना सारा। तो हम लोगों के थोड़ा सोच को बदलना होगा। हम लोग अब भाई में अलग अलग हो जाते हैं, तो माँ बाप में अलग अलग हो जाते हैं। तो ये देखिए एक ठो नज़ारा है, ये कैसे मतलब एक ही घर में पूरा परिवार एक साथ। तो ये देख सकते हैं कैसे, और कोई लड़ाई झगड़ा नहीं। तो चलिए दिखाते हैं। ये देखिए इसका तो ये देखिए ये है जो खांसी में काम आता है। इसको आग में हल्का हल्का भूंजना पड़ता है, फिर इसको पिला देते हैं। तो फिर कभी बना के दिखाएंगे आप लोगों को। तो अगर चैनल में नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए यहाँ रख देते हैं। और इधर देखिए कितना सारा, ये देखिए पूरा भर गया है। तो चलते हैं। और इधर है हम लोग का मूंगफली, अभी नहीं हो पाया है और 15-20 दिन में हो जाएगा खाने लायक। तो इसको तो हटाना पड़ेगा, इसको हटा देंगे, लेकिन अभी रहने देते हैं। यहाँ जो झाड़ा हम लोग का तैयार होगा तब हटाएंगे इसको। तो चलिए दोस्तों, ये भी आ गई है, ये देखिए ला रही है। अरे मैडम जी कैसे जा रहे
तो ये ला रही है कोरई को, अब इसको छोड़ेंगे। और इसको मतलब इस चीज़ को हम लोग हमारे गांव देहात में इसको देमता बोलते हैं। आप लोगों की तरफ क्या बोलते हैं इसको हम लोग को तो पता नहीं है, लेकिन हम लोग इसको देमता बोलते हैं। अगर ये पूरा चाप देते हैं ना तो पूरा लाल हो जाता है, तो हम लोग इसको देमता बोलते हैं। और देमता का घारा देखिए ये कैसे निकल रहे हैं, इतना सारा है, ये कैसे कर रहे हैं देखिए। और इधर आ रही है हमारे मैडम। चलिए अब छोड़ने चलते हैं। तो चलिए दोस्तों, अभी हम लोग जा रहे हैं जंगल। यहाँ का काम तो ख़त्म हो गया और देमता पूरा देखे आप लोग। तो चलिए आज का ब्लॉग को यहीं तक रखते हैं, और हमारे डूला फैमिली ब्लॉग को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर लेना, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। वर्षा तरफ जरूर आ रहा है तो खेत में जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले ब्लॉग्स में। तब तक के लिए राम राम, जय जोहार।